हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इंडिया बर्ड लवर्स के लिए एक हेवन है। यहाँ अक्रॉस द कंट्री 1300 से ज़्यादा बर्ड स्पीसीज मिलता है। फ्रॉम हिमालयस टू वेटलैंड्स ऑफ साउथ, इंडिया हैज़ ए वाइड वैरायटी ऑफ बर्ड हैबिटेट्स। तो इन दिस वीडियो मैं आपको बताऊंगा टॉप 5 बर्ड सेंचुरीज इन इंडिया, जहाँ आप विटनेस हो सकते हो द ब्यूटी ऑफ डाइवर्सिटी ऑफ बर्ड लाइफ इन द कंट्री। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट स्टॉप है राजस्थान में केवलादेव नेशनल पार्क। ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ये पार्क बर्ड वॉचर्स एंड बर्ड फोटोग्राफर्स के लिए एक पैराडाइज है। यहाँ पे 375 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स मिलता है, इंक्लूडिंग रेयर साइबेरियन क्रेन। केवलादेव नेशनल पार्क एक विचित्र भूमि है, जहाँ पे आप एक साथ वेटलैंड्स, वुडलैंड्स एंड ग्रासलैंड्स का कॉम्बिनेशन देख पाएंगे। इसलिए यहाँ आपको बर्ड वॉचिंग का एक यूनिक एक्सपीरियंस मिलता है। केवलादेव नेशनल पार्क आप कभी भी विजिट कर सकते हो। ये पार्क पूरा साल ओपन रहता है। अगस्त टू नवंबर इज द बेस्ट टाइम टू विजिट टू स्पॉट रेसिडेंट ब्रीडिंग बर्ड्स, वाइल अक्टूबर टू फरवरी आप वैरायटी ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स स्पॉट कर सकते हो। केवलादेव नेशनल पार्क पहले भरतपुर बर्ड सेंचुरी के नाम से जाना जाता था। इस नेशनल पार्क का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है भरतपुर रेलवे स्टेशन, जो कि 5 किलोमीटर दूर है केवलादेव नेशनल पार्क से। नियरेस्ट एयरपोर्ट है आगरा, जो कि 54 किलोमीटर दूर है। तो नेक्स्ट इन आवर लिस्ट इज सुल्तानपुर नेशनल पार्क। ये एक पॉपुलर बर्ड वॉचिंग डेस्टिनेशन है नॉर्थ इंडिया में। यहाँ पे 250 बर्ड स्पीसीज मिलता है, इंक्लूडिंग पेंटेड स्टॉक, ब्लैक नेक्ड स्ट्रॉक and white-throated kingfisher. November to February is the best time to visit the park. Every year more than 100 migratory bird यहाँ पे आता है विंटर में, इसलिए यहाँ विंटर इज द बेस्ट टाइम फॉर बर्ड वॉचिंग एंड बर्ड फोटोग्राफी। सुल्तानपुर नेशनल पार्क लोकेटेड है सुल्तानपुर विलेज, जो कि गुड़गांव और झाझर हाईवे में है, एंड 15 किलोमीटर दूर है गुरुग्राम हरियाणा से, एंड 50 किलोमीटर दूर है न्यू दिल्ली से। Our next destination is Thategad Bird Sanctuary, Kerala. Thategad Bird Sanctuary is also known as Dr. Salim Ali Bird Sanctuary, जो कि एक हेवन है फॉर बर्ड वॉचर्स एंड बर्ड फोटोग्राफर्स। यहाँ पे मोर देन 300 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स मिलता है, इंक्लूडिंग श्रीलंकन फ्रॉगमाउथ, इंडियन पिट्टा एंड ब्लैक थ्रोटेड मुनिया। अक्टूबर टू फरवरी इज द बेस्ट टाइम टू विजिट थाटेगढ़ बर्ड सेंचुरी। थाटेगढ़ बर्ड सेंचुरी 25 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है एंड 13 किलोमीटर दूर है एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट से। ये केरला का फर्स्ट बर्ड सेंचुरी है। द नियरेस्ट एयरपोर्ट टू थाटेगढ़ बर्ड सेंचुरी इज कोची, जो कि 43.2 किलोमीटर दूर है, एंड द नियरेस्ट रेलवे स्टेशन टू थाटेगढ़ इज आलूहा, जो कि 48 किलोमीटर दूर है। तो इन आवर लिस्ट द नेक्स्ट इज चिल्का लेक इन उड़ीसा, जो कि एशिया की लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लगून है, एंड ये एरिया एक पैराडाइज है फॉर बर्ड वॉचर्स एंड बर्ड फोटोग्राफर्स। चिल्का लेक में 160 टाइप ऑफ बर्ड स्पीसीज मिलता है, इंक्लूडिंग फ्लेमिंगो, पेलिकन एंड वेराइटीज ऑफ किंगफिशर। अक्टूबर टू मार्च इज द बेस्ट टाइम टू विजिट चिल्का लेक, बिकॉज इस टाइम पे बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पे आता है। चिल्का लेक 1100 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है एंड लिस्टेड एज ए टेंटेटिव यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट। नियरेस्ट एयरपोर्ट टू चिल्का लेक इज भुवनेश्वर, जो कि अराउंड 130 किलोमीटर दूर है फ्रॉम रंबा, 110 किलोमीटर फ्रॉम सतपदा एंड 105 किलोमीटर फ्रॉम बारकुल। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है बारकुल, जो कि चिल्का से 5 किलोमीटर दूर है। So last on our list is Nalsarovar Bird Sanctuary, Gujarat. ये सेंचुरी एक पैराडाइज है फॉर बर्ड वॉचर्स एंड नेचर लवर्स। ये सेंचुरी वन ऑफ द लार्जेस्ट वेटलैंड्स है इन द स्टेट। नलसरोवर बर्ड सेंचुरी 120 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है एंड यहाँ का मार्सी लैंड घर है 250 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स का। यहाँ पे रेसिडेंट एंड माइग्रेटरी दोनों टाइप ऑफ बर्ड्स मिलता है। नलसरोवर बर्ड सेंचुरी घर है वेराइटी ऑफ बर्ड स्पीसीज लाइक फ्लेमिंगो, पेलिकन्स, टॉक्स, क्रेन्स एंड डक्स का।
Best time to visit Nal Sarovar Bird Sanctuary is November to February, which is the winter season in Gujarat. इस टाइम वेदर बहुत प्लेजेंट रहता है एंड ये टाइम बर्ड वाचिंग एंड बर्ड फोटोग्राफी के लिए बहुत अच्छा होता है। नियरेस्ट एयरपोर्ट टू नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी इज अहमदाबाद, जो कि 70 किलोमीटर दूर है। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन टू नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी इज ऑल्सो अहमदाबाद, जो कि 60 किलोमीटर दूर है। तो फ्रेंड्स, ये था टॉप 5 बर्ड सेंचुरीज इन इंडिया जो कि एवरी बर्ड लवर्स को विजिट करना चाहिए। फ्रॉम रेयर साइबेरियन क्रेन टू द कलरफुल इंडियन पिट्टा, ये सेंचुरीज ऑफर यूनिक अपॉर्चुनिटी टू विटनेस द ब्यूटी एंड डाइवर्सिटी ऑफ बर्ड लाइफ इन इंडिया। तो व्हाट यू आर वेटिंग फॉर, अपना बैग पैक कर लो एंड विजिट दिस सेंचुरीज फॉर ए मेमोरेबल बर्ड वॉचिंग एक्सपीरियंस।